हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बताएंगे ये जो गाड़ी है फैसिनो गाड़ी, यामाहा फैसिनो, तो इसका जो फ्रंट व्हील है, इस फ्रंट व्हील का पूरा सर्विस करने वाले हैं। तो किस तरह से जो है सर्विस करना है स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले व्हील को खोलने के लिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो ये ब्रेक केबल है यहाँ पे, तो इस ब्रेक केबल को ओपन करना पड़ेगा। और ये जो केबल आप देख सकते हैं ये वाला स्पीडोमीटर का है, जो आपकी स्कूटर जो है कितने स्पीड में चल रहा है वो दिखाने के लिए ये जो केबल इसे निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले स्पीडोमीटर केबल को हम निकाल लेते हैं। इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप निकाल सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे रख के इस तरह से बाहर की तरफ पुश करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा, ये देखिए। ओके, उसके बाद इस ब्रेक केबल को ओपन करना पड़ेगा, तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। ये जो नट है ये 12 नंबर की नट है, ये ओपन हो गया। ठीक है, इसके अंदर एक ऊपर के साइड एक रबर होती है और अंदर के साइड एक स्प्रिंग, तो इसे हम साइड में रख देते हैं। और ये इसका केबल। अब हम इस बोल्ट को खोलेंगे, 17 नंबर का बोल्ट है ये। तो ये जो नट है 17 नंबर का नट है, और ये इसका वॉशर। उसके बाद यहाँ पे मैंने गाड़ी को लिफ्ट करने के लिए यहाँ पे कुछ रखा है, ताकि व्हील जो है वो आसानी से बाहर आ जाए। ये देखिए घूम रहा है, ठीक है। तब हम एक्सल को बाहर निकाल लेते हैं और व्हील को जो है बाहर निकाल लेते हैं। ये एक्सल बाहर आ गया, इसके एक्सल है। और यहाँ पे एक बुश रहती है। ओके, तो ये जो देख रहे हो ना, ये इसका ब्रेक पैनल है, इसमें ब्रेक शू लगा हुआ है। और इसकी बेयरिंग इस साइड पे एक, और इस साइड पे यहाँ पे एक बुश रहती है यहाँ पर। और इसके ऊपर यहाँ पे डस्ट सील लगी हुई है, इसके अंदर जो है वो बेयरिंग्स है, ठीक है। तो इस बेयरिंग को हम क्लीन कर लेते हैं पहले। यहाँ पे ऊपर एक क्लिप लगा हुआ है, ये देख सकते हो। इसे साइड पे रखते हैं, इससे अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं। और क्लीन करते समय ध्यान रहे यहाँ पे जो ड्रम है यहाँ पे ग्रीज वगैरह ऑयल वगैरह ना लगे, ताकि अगर लग गया तो आज ब्रेक जो है वो सही से नहीं लगेगा। तो इसके ड्राई रखने दो और ध्यान से बेयरिंग को हम अच्छी तरह से साफ कर लेते हैं। तो ये हमारा बेयरिंग जो है हमने क्लीन कर दिया है। अब इसमें ग्रीज लगा लेते हैं। अच्छी तरह से हमने इसके ऊपर ग्रीज अप्लाई कर देना है आपको। ओके, तो ये हो गया। इसके बाद जो सील यहाँ पे था बेयरिंग का, उसे हम यहाँ पे लगा देते हैं। ये आसानी से बैठ जाएगा, ये बैठ गया। और दूसरे साइड पे यहाँ पे जो डस्ट सील है पहले से निकालना पड़ेगा, तो स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं। देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये निकल गया। और इसके अंदर एक सील है बेयरिंग का, तो इसे रिमूव करेंगे। उसके बाद बेयरिंग को क्लीन कर लेते हैं पहले, फिर आपको दिखाते हैं। ओके, ये क्लीन हो गया। अब जो है इसके अंदर हम ग्रीज का अप्लाई करेंगे। इससे ग्रीज जो है वो ख़राब हो गया था, ये हो गया ग्रीज हमने अच्छी तरह से इसे लगा लिया। इसके बाद जो सील है हम इसे लगा लेते हैं इसके ऊपर, जिस तरह से हमने खोले थे। तो ये हो गया। उसके बाद ये जो डस्ट सील है इसे हम क्लीन कर लेते हैं। इसके अंदर भी काफ़ी कचरा है, तो इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लेना होगा आपको। तो ये हो गया। कपड़ा से इसे अच्छी तरह से सफाई कर दिया हमने। फिर इसे जिस तरह से खोला था हम उसी तरह से इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। और इस लुब्रिकेशन के लिए थोड़ा सा ग्रीस जो है हमने यहाँ पे लगा लेना है आपको। और साफ कपड़ा लेना है आपको। और ये जो ड्रम है ब्रेक ड्रम, इसे आप अच्छी तरह से क्लीन करना है। ध्यान रहे इसे ग्रीस नहीं लगा होना चाहिए। और ये जो सैंड पेपर है, सैंड पेपर से जो है इसे अच्छी तरह से रफ कर देंगे, ताकि ब्रेक जो है हमारा सही से लगे, ठीक है। तो हम इसे इस तरह से कुछ इसे रफ कर देते हैं। और रफ करने से क्या होता है, ब्रेक का जो पकड़ है वो सही होता है, और ब्रेक जो है वो सही से लगता है। ओके, तो ये हमारा क्लीन हो गया, कंप्लीट हो गया। और ये इसका ब्रेक शू है, यहाँ से हमें ब्रेक लगता है, ठीक है। तो इस ब्रेक शू को ओपन करेंगे और सफाई करेंगे, तो कुछ इस तरह से जो है ब्रेक शू इसका बाहर आ जाएगा। तो इसका स्प्रिंग खुल गया, तो हम इसे लगा लेते हैं। कुछ इस तरह से आप स्प्रिंग को भी लगा सकते हैं। इधर भी खुल गया, तो इसे भी लगा लेते हैं। ये देखिए हो गया।
तो यहाँ पे जो ब्रेक आर्म है ना, ये वाला जो आर्म है, आर्म से खोलेंगे, इसके अंदर एक शाफ्ट है, इसे भी ग्रीज करेंगे। कई बार क्या होता है, ये जाम हो जाने की वजह से ब्रेक जो से नहीं लगती है। इसके 10 नंबर का नाट है, यहाँ पे नाट को ओपन कर लेते हैं। तो 10 नंबर की पाने से आप इस नाट को आसानी से ओपन कर सकते हो। और इस ब्रेक आर्म को हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो ये बाहर आ गया। इसके अंदर एक इस तरफ की ये रहती है वॉशर की तरह, और इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। देख सकते हो आप अंदर का कंडीशन कैसी है। हम इसे अच्छी तरह से साफ करेंगे, क्लीन करेंगे, उसके बाद इसे इंस्टॉल करेंगे ग्रीज करके, ठीक है। और यहाँ पे एक डस्ट सील की तरह रहती है, जो कचरा वगैरह है जो अंदर ना जाए, इसी के लिए दिया गया है यहाँ पर। तो अंदर क्लीन करेंगे हम, तो सैंड पेपर के कुछ इस तरह से आपको रोल कर लेना है। तो इस तरह से रोल करके आपको इसके अंदर डाल के कुछ इस तरह से घुमाना है। घुमाएंगे तो क्या होगा, इसका अंदर जो पूरा डस्ट है वो सारे निकल जाएगा। तो ये देख सकते हैं, अब अच्छी तरह से मैंने अंदर जो है क्लीन कर दिया है। अब ये वाला जो साफ्ट है, इसे भी हम साफ कर लेते हैं सैंड पेपर की मदद से, तो जाम नहीं होगा। तो इसके अंदर काफ़ी कचरा था, तो इसे हम ग्रीज कर लेंगे अच्छी तरह से। देख सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद इसे अंदर की तरफ पुश कर देंगे, कुछ इस तरह से। देख सकते हैं ये अंदर बैठ गया। उसके बाद यहाँ पे जो डस्ट सील था उसे भी लगा लेंगे। तो अब ध्यान रहे, यहाँ पे एक डॉट का निशान है, ये डॉट का निशान इस तरफ रहना चाहिए, जहाँ पे यहाँ पे ब्रेक टायर लगता है, यहाँ पे स्पीडोमीटर केबल लगता है इसके ऑपोजिट साइड पे। और यहाँ पे जो डस्ट सील हमने ओपन किए थे, इसे भी लगा लेते हैं, ताकि पानी वगैरह मिट्टी वगैरह अंदर ना जाए। यहाँ पे एक ग्रुप बना हुआ है, देख सकते हैं आप। यहाँ पे बड़ी वाली है, इधर एक छोटी, इधर एक छोटी है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे बैठेगा ये देख सकते हैं, आसानी से बैठ गया। उसके बाद ब्रेक आर्म को हम लगा लेना है। यहाँ पे डॉट का निशान बना हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ पे छोटी सी डॉट का निशान है, यहाँ पे भी एक है, ठीक है। दोनों को फेस टू फेस रखना चाहिए, कुछ इस तरह से देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे 10 नंबर का जो बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पे लगा लेते हैं, और इस नट को हम अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। इस नट को हम अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं पहले। ये हो गया। और ये स्पीडोमीटर का पेनिया में आप देख सकते हो, इसे भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। और यहाँ पे वॉशर रहती है, पतली वाली वॉशर, इसे भी अंदर रख देते हैं यहाँ पे। और इसे भी अच्छी तरह से हम ग्रीज लगा लेंगे, ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। और इसको अंदर कुछ इस तरह से इंस्टॉल कर देंगे। ये अंदर चला गया, आप देख सकते हो। उसके बाद ये जो ब्रेक शू है, तो इस ब्रेक शू को हम सैंड पेपर की मदद से कुछ इस तरह से रफ कर देते हैं, ताकि ब्रेक जो है वो अच्छी तरह से लगे। क्योंकि यहाँ पे भी थोड़ा सा ग्रीस जो है इसके ऊपर लग गए थे, तो हम इसे भी अच्छी तरह से रफ कर देते हैं। उसके बाद इसे इंस्टॉल करेंगे। तो ये मैंने जो है अच्छी तरह से इसे साफ़ कर दिया है। उसके बाद इसे इंस्टॉल कर देते हैं। तो थोड़ा सा ग्रीस जो है यहाँ पे लगा लेते हैं, ताकि लुब्रिकेशन जो है वो बना रहे। और इस साइड पे थोड़ा सा लगा लेंगे। और ध्यान रहे, मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो ग्रुप बना हुआ है, निशान बना हुआ है। तो इस साइड ऊपर रहेगा और इस साइड जो है नीचे की तरफ रहेगा, ठीक है। तो इसे बिठा लेते हैं। और यहाँ पे जो होल दिख सकते हैं, ये यहाँ पे ये वाला जो है यहाँ पे बैठेगा, ओके। तो कुछ इस तरह से जो है आप इसे लगा सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। ये देख सकते हो बैठ गया। और बैठा कि नहीं, इसे चेक करने के लिए यहाँ पे हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हो आप, ये बैठ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसे इंस्टॉल करते हैं। ये इसके स्पीडोमीटर का पिनियम है। और ये वाला जो निशान देख सकते हो ना, यहाँ पे ये इस साइड बैठेगा या इस साइड बैठेगा, ठीक है। तो हम इसे लगा लेते हैं, ये आसानी से अंदर चला जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अब जो है व्हील को हम लगा लेते हैं। तो यहाँ पर एक बुश रहती है, देख सकते हैं, लंबा वाला बुश यहाँ पे रहती है, ठीक है। तो हम इसे लगा लेते हैं। तो पहले एक्सेल को उस तरफ रख देते हैं, ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो ये जो है आसानी से अंदर चला जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ये चला गया। ठीक है, इसके बाद ये वाला जो वॉशर है, फिर इसका 17 नंबर का बोल्ट हम इसे टाइट कर देते हैं। और ये जो स्पीडोमीटर के हैं व्हील को थोड़ा सा घुमाएंगे, उसके बाद इसे कुछ इस तरह से पुश करने से अंदर आसानी से चला जाएगा। इसका ब्रेक कैबिल है, इसे भी मैंने जिस तरह से खुला था, ये इसका स्प्रिंग है और यहाँ पे एक बुश रहती है, तो इसे भी लगा लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक 10 नंबर का बोल्ट, इसे टाइट कर देते हैं। उसके बाद ब्रेक को चेक कर लेंगे, थोड़ा सा टाइट ज़्यादा हो गया तो इसे थोड़ा सा कम कर देते हैं। ये हो गया कंप्लीट। अब नट को हम अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं। तो ये कंप्लीट हो गया, देख सकते हो। ओके, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू सो मच।